हेलो फ्रेंड, जय श्री राधे राधे। दोस्तों, आप या आपके किसी परिचित को अगर बार बार जुकाम, खांसी, नज़ला, जुकाम बना रहता है या फिर मौसम बदलने पर भी ये दिक्कतें बहुत ज़्यादा तंग करती हैं, तो आप उससे अगर परेशान आ चुके हैं, दवाई खा खा कर किसी भी दवाई से आपको आराम नहीं मिल रहा है, बहुत तंग आ चुके हैं, तो एक छोटा सा सरल सा उपाय है, आप इसको भी आजमा कर देखिए। आप बाज़ार से, पंसारी की दुकान से 50 ग्राम सीतोपलादी लाना है आपको। 10 ग्राम आपको काला बांसा लाना है, तैयार हुआ फुका हुआ। और इसके अलावा शतअजवाइन 10 ग्राम, सतकपूर 10 ग्राम, पिपरमेंट 10 ग्राम। ये आपको एक कांच की शीशी में डालना है। तीनों मिलकर एक जान हो जाएंगे। तो आपको आधा चम्मच सीतोपलादी और 1 चम्मच का चौथाई हिस्सा आपको इस पर काला बांसा रखना है। और इसमें 5 बूंद ये अमृत धरा लिक्विड तैयार हो जाएगा आपका। ये इसके अंदर डालकर पानी के साथ आपको लेना है सुबह शाम। दिन में ज़्यादा दिक्कत है, दिन में 3 बार भी ले सकते हैं। आप इसको लगातार यूज कीजिए। और गोली अश्वगंधा लानी है आपको, 1 गोली सुबह शाम, किसी भी कंपनी की गोली हो, 1 गोली सुबह शाम आप ये लीजिए। चावल, अचार, दही, लस्सी, खटाई ये बंद रखिए आप। लगातार आप इसको यूज कीजिए कम से कम 1 महीने तक। इस जन्म में आपको नज़ला, जुकाम, सर्दी वगैरह नहीं होगा, बिल्कुल भी 100% आपको आराम मिल जाएगा। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।